हे गाइस, क्या आप भी जानना चाहते हैं अलग अलग एनिमल्स के क्या साउंड होते हैं? तो सिंपली आपको गूगल पे जाना है और गूगल पे जाके सर्च करना है एनिमल साउंड्स। जब आप ऐसा सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अलग अलग एनिमल्स दिखाए गए होंगे। अगर आप उनके ऊपर टैप करेंगे तो आपको उनका साउंड सुनाई देगा। जैसे कि यहाँ पर बिल्ली है, आउल है और भी कई सारे एनिमल्स हैं। आप यहाँ पर मोर साउंड्स में जाके और कई सारे एनिमल्स के साउंड भी सुन सकते हैं।